मैदान में जिनकी टापों से बातिल के दिल थर्राते थे, वो मर्द मुजाहिद ऐसे थे, तूफानों से टकराते थे, दरिया से राह बनाते थे, सहरा के सर चढ़ जाते थे। हम ऐसी कौम के बेटे हैं जो मौत को भी गुर्राते थे, जो मौत को भी गुर्राते थे। मोमिन मर्द मुजाहिद है, तौहीद पे जीते मरते हैं। हम जंगजू कौम के बेटे हैं, हम मरने से कब डरते हैं। मोमिन मर्द मुजाहिद